الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، اللهم ارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله جو کچھ پڑھ سن رہے ہیں اسے صحیح پہنچانے، صحیح پہنچنے، جس تک پہنچے اسے سمجھنے، دلچسپی لینے اور اس کو یاد رکھنے کی توفیق عطا فرمائیے. ہمارے دلوں کو آپ کے کلام سے جوڑ دیجیے. اس میں قبول فرمائیے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. چلیے کلاس شروع کرنے سے پہلے ایک دو باتیں ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ میرے پاس الحمدللہ کچھ کوشچنس آپ لوگوں کی طرف سے آتے ہیں. کوئی صاحب ہیں بیچ میں؟ چلیے. وہ بہت ہی مجھے وہ کوشچنس پہ ایک ہی ہے کہ اس کا جواب تو میں جب بھی دینا ہے انشاءاللہ دوں گا، وہ میں سب ریکارڈ کر رہا ہوں. لیکن خوشی کی بات یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی اور تدبر ہی ایسی چیز ہے جس سے ہم بہت سی چیزیں سیکھتے ہیں. تو جیسے ایک میں کسی کا کسی کوشچن میں نام نہیں لوں گا. اگر بعض لوگ جیسے ہمارے مانیٹر نے اس پہ ڈالا تھا کچھ سوالات ہیں، تو بہت ایک آدھ سوال شاید گروپ میں آیا ہے. بعض لوگ کچھ اس میں ہیزیٹیٹ ہوتے ہیں گروپ میں ڈالنے سے. بہت طریقے ہیں. اگر آپ کو کوئی گروپ میں ڈالنے سے ہیزیٹیشن ہے تو میرا پرسنل فون نمبر نوٹ کر لیں اور اس پہ مجھے میسیج کر دیں. ہر سوال ریکارڈ ہو جائے گا بغیر کسی کا نام مینشن کرے کے. جب بھی اسے ایڈریس کرنا ہوگا میں انشاءاللہ اسے ایڈریس کروں گا. ضروری نہیں ہے کہ اسی وقت اس کو ایڈریس کیا جائے، اس لیے کہ بہت سی چیزیں آپ کو خود جواب مل جائے گا جب ہم آگے بڑھیں گے. اگر اس وقت میں اس پہ پوچھ لوں گا کہ اس سوال کا جواب لوگوں کو مل گیا یا نہیں مل گیا. گروپ میں بھی میں اپنا نمبر ڈال دیتا ہوں، اس کو سیو کر لیجئے. صرف میسج پہ بھی کریے، گروپ میں کرتے ہیں بہت اچھا ہے. لیکن گروپ میں یہ ہے کہ آپ کا نام اور ساری چیزیں آئیں گی. اف یو وانٹ ٹو اسکیپ اٹ یو کین سینڈ می اے میسج آن مائی پرسنل فون نمبر. چلیے دوسرا بھی ہم دیکھیے. الحمد للہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم تین آیتوں پہ ایک کام کرے تھے سورہ فاتحہ میں. اس سے پہلے مجھے میرے پاس بہت زمانے سے بھی کلاس میں ہیں، اس وقت بھی کلاس میں ہیں، کچھ حال حال میں چھوڑے ہیں، وہ تھوڑا سا پیشنس سے کام لیں. اور جو حضرات بالکل نئے ابھی جوائن کیے ہیں ان سے میرے دو سوال ہیں. پہلے تو یہ کہ آپ نے علم نحو یا پھر علم صرف کے بارے میں کیا سمجھا؟ مجھے ایک جملے میں نئے حضرات بتائیں کہ علم صرف کیا ہوتا ہے. اور دانش بتائیں گے، اس میں آسان طریقہ ہے، آپ ہینڈ اپ کریں. اور پرانے حضرات تھوڑا سب معلوم ہے، سب کو معلوم ہے، لیکن نئے حضرات جو ہیں جو بالکل پہلی بار کلاس جوائن کر رہے ہیں
वो बताएं कि इल्म में सर्फ की तारीफ क्या है, एक ही जुमले में कौन बता सकते हैं? यू कैन हैंड अप, ये दानिश बताएंगे कैसे हैंड अप कर सकते हैं। जी मैं एक इस पे ही बोलेंगे, अगर मेरी आवाज आ रही हो तो अपने, अगर आप लोगों ने फोन्स पे ज्वाइन किया है तो आपके फोन पे स्क्रीन पे एक दफा टैप करने से बॉटम राइट कॉर्नर पे आपको ऑप्शन मिलती है मोर की। आप मोर पे टैप करेंगे तो उसमें क्लियर ऑप्शन आती है रेज हैंड। जो भी साहब रेज हैंड का टैप प्रेस करेंगे उनकी तरफ से एक रेज हैंड का मैसेज आ जाएगा सैयद साहब की स्क्रीन पे, तो बाय नेम भी आपसे पूछ सकते हैं। चलिए इसके लिए हमारे पास सिर्फ 5-7 मिनट हैं, कर सकते हैं। आसिफ भाई रेज हैंड कीजिएगा अपने मोबाइल से, लेकिन इनसे पूछेंगे नहीं। इकबाल भाई ने रेज हैंड किया हुआ है, उसके बाद हमारे अंसार ने रेज हैंड किया है। अंसार पे पुराना है, बिल्कुल नए लोग जो हैं उनसे मैं एक बार सब आपने से जिसको भी पूरी तरह से क्लैरिटी नहीं मिली कि हाउ टू डू दैट, आप अपना माइक अनम्यूट करके पूछ सकते हैं, आई विल एक्सप्लेन दैट। अभी हम देख रहे हैं काफी लोगों ने रेज हैंड किया है। कौन है ये देखिए, ये साजिदा ने रेज हैंड किया है, अंसार ने किया है, साजिदा भी जो हैं ये स्टूडेंट हैं। ये आसिफ हुसैन ने रेज हैंड किया है, उनका भी हाथ लोअर कर देते, इस तरह से आप लोअर कर सकते हैं जी। और लोअर हम खुद कर रहे हैं वन बाय वन, एक दफा प्रैक्टिस के तौर पे आप सब लोग भी कर सकते हैं कि सभी रेज हैंड। सिर्फ मुझे सर्फ का डेफिनेशन चाहिए। चलिए यस हुसैन साहब बताएं, हुमैरा से नहीं पूछेंगे वो तो बहुत, ये भी प्रैक्टिस कर रहे हैं सबके लोग। अच्छा प्रैक्टिस कर रहे हैं, कोई बात नहीं। यस हुसैन, ये आसिफ हुसैन है, ये कौन है फिर? एस हुसैन कौन है? नहीं तो उनसे नहीं पूछ, उनसे भी नहीं। बिल्कुल नए लोग जो हैं जो पहली बार हमारी क्लास ऑनलाइन क्लास ज्वाइन कर रहे हैं उनसे सर्फ का डेफिनेशन पूछ रहा हूँ एक लाइन में। जल्दी कोई भी ऐसे हिम्मत करिए, कोई बात नहीं, गलती होती है, कोई बात नहीं है, हम सीख रहे हैं, सब सीख रहे हैं, मैं भी सीख रहा हूँ, आप भी सीख रहे हैं। कोई कोई और प्लीज जल्दी, इसमें बहुत टाइम मैं नहीं लूंगा। कोई नहीं कर रहा है जितने की आसिफ हुसैन का है, फिर वही आ गया साजिदा का है। नहीं ये तो फिर देना चाह रही थी इसका। कौन है थोड़ी सी पुरानी साजिदा, वही थोड़ी सी क्या, बहुत अप टू डेट है इनका। चलिए बोलिए साजिदा, बताइए सर्फ का डेफिनेशन। सर ये स्टडी ऑफ वर्ड्स को सर्फ जो है वो इल्मे सर्फ बोलेंगे। दैट मींस और कोई साहब हैं इसमें, इतने सारे नाम हैं, ये कोई नजमा साहब हैं या नहीं है मेरे लिए? और कौन है शायद हमारे सब पुराने ही है इसमें ज्यादातर रेशमा है। चलिए चलिए बहुत अच्छा आपने सही कहा कि सिर्फ कलीमे के बारे में जितनी तफसील से बात करेगा वो इल्म होगा, इल्मे सर्फ। चलिए अब कोई साहब नहू का डेफिनेशन दीजिए। नहू का डेफिनेशन एनीवन एल्स? कितने पार्टिसिपेंट हैं? हम लोग
चलिए हम सर से पूछ लेते हैं, अभी कोई नहीं कर रहे हैं, कोई जी. स्टडी ऑफ ग्रुप ऑफ वर्ड्स है, स्टडी ऑफ ग्रुप ऑफ वर्ड्स एंड देयर रिलेशनशिप. जब दो कलिमात आपस में मिलते हैं वहां सर्फ का काम खत्म हो जाता है और वहां से नहू दाखिल होता है और दो या दो से ज्यादा. अब इसमें एक और बात याद रखिए कि ये रिलेशनशिप दो तरीके की होती है. एक फ्रेजल रिलेशनशिप है जो अभी हम अब सूरह फातिहा के बाकी आयतों में देखेंगे, सिर्फ दो कलिमात के बीच में क्या रिश्ता है, और एक जो है सेंटेंस की रिलेशनशिप होती है, वो मुकम्मल जुमले में क्या रिलेशनशिप है. फ्रेजल सिर्फ फ्रेज के तौर पे, ये सारी चीजें रिपीट होगी इंशाल्लाह. तो ये मैं बंद कर दूं, इसको भी एक लिस्ट मेरे सामने जो. चलिए अब देखिए, अब मुझे ये दानिश फिर ये सब इधर उधर हो गए, ये इधर हो गया ना, फिर इसको माइनस करेंगे. माइनस कर देंगे. चलिए अब हम तीन आयतों तक कर लिए थे. बिस्मिल्लाह के बारे में बता दिया था कि इख्तलाफ है बसरी और कौन सी कूफी उल्मा में. कूफी उल्मा बिस्मिल्लाह इसका जुज बताते हैं और बसरी उल्मा जो है इसका जुज नहीं. चलिए यहाँ से अलहम से शुरू हुआ था. मेरा जो एक पहला एम था वो ये था कि जो तर्जुमे का सहारा हम ले रहे हैं वो धीरे धीरे ख़त्म हो जाए. ये तीन आयतों में अब कोई साहब मुझे बताएं नए में से प्रिफरेबल के बग़ैर तर्जुमे के हम ये तीन आयतों को कैसे समझेंगे. हमारे पास कोई तर्जुमा सामने नहीं है. अलहम से यौमिद्दीन तक, अलहम्द से यौमुद्दीन तक हमारे सामने कोई तर्जुमा नहीं है. कोई साहब जल्दी हैंड अप करिए. फिर अंसारी है और बहुत सारे लोग भी हैं. अभी अंसार तो बोलेगा वो अरबी वगैरह पढ़ा हुआ भी है स्कूल का. और कोई वो लोग तकल्लुफ बहुत करते हैं भाई, क्या बात है. किससे है नाम है नाम सर. वैसे ऑनेस्टली चलिए कोई है, समझ में नहीं आया क्वेश्चन. ये समझ नहीं आया कि हम आप पूछना चाह रहे हैं. अच्छा देखिए, मैं ये पूछना चाह रहा हूँ कि एक तरीका जो आज तक हम अप्लाई कर रहे थे या कर रहे हैं, तर्जुमे का कुरान है अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, उसके नीचे कोई तर्जुमा लिखा हुआ है, तमाम तारीफ अल्लाह के लिए है जो रब्बिल आलमीन है. ये दो डिफरेंट चैनल हैं. नमाज में इधर तर्जुमा भी सोचेंगे, इधर कुरान भी पढ़ेंगे, तो वो चीज़ नहीं होगी. ये कभी भी तिलावत करेंगे तो फिर उसके नीचे तर्जुमा भी देखेंगे. अभी तक हम बहुत थोड़ा सा काम किए हैं, उससे एक फायदा ये होना चाहिए कि वी डू नॉट नीड एनी उर्दू और इंग्लिश ट्रांसलेशन. उसके बगैर हम कैसे ये तीन आयतों को समझेंगे पढ़ते हुए. अब समझ में आया मेरा सवाल? इज इट क्लियर नाउ? ग्रामेटिकली कह रहे हैं आप.
नहीं किसी भी तो ग्रामर वगैरह का कुछ सवाल नहीं कर रहा हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमान अर्रहीम मालिक यौमिद्दीन, इसमें कोई तर्जुमा मैं नहीं कर रहा हूँ, बल्कि आई वॉन्ट टू अंडरस्टैंड अटर फ्रॉम माई हार्ट एंड माइंड नोइंग ऑल द मीनिंग्स ऑफ द वर्ड्स। तो उसके लिए मेरे पास अब क्या है, मैं हम पहले रब पढ़ चुके हैं, आलमीन की वजाहत कर चुके हैं, रहमान की कर चुके हैं, रहीम की कर चुके हैं, मालिक की कर चुके हैं, यौमिद्दीन की कर चुके हैं, तो उसका क्या तरीका है, कोई अच्छा कोई और जल्दी कोई भी बताइए क्या इसमें कर? हम ये कह सकते हैं कि तमाम तारीफें उस रब के लिए हैं जो के जिनकी ये तारीफें हैं। रब जो है रब्बुल आलमीन है, वो अल्लाह अर्रहमान अर्रहीम है, मालिक है यौमिद्दीन के। Is it like that? ठीक है, वही देखिए फिर भी मैं आपको बताऊं कि हैं, हाँ बोलिए बोलिए बोलिए, हमारे दानिश हैं यहाँ पर, वो बता रहे हैं, आपकी आवाज जाएगी ना? मेरी आवाज अपनी जाएगी सर के पास। अभी तक जो हमने पढ़ा था देखो, ये समझते हुए कि मेरे पास कोई तर्जुमा नहीं है, तो मैं सिर्फ ये सोचूंगा कि अलहम्द ये एक स्पेसिफिक हम्द है, अल लगा के हमने उसको स्पेसिफाई कर दिया कि किसी और के लिए इस तरह से हम्द नहीं की जाएगी, किसके लिए है, लिल्लाही, लिल्लाही के लिए है, और उसको फिर फर्दर डिफाइन कर रहे हैं लिल्लाही को कि वो रब्बुल आलमीन है, वही लिल्लाह अल्लाह जो है और रहमान भी है, और जब हम उसको अर रहमान कह रहे हैं अल्लाह को, तो फिर खास उसके लिए रहमान को भी स्पेसिफाई कर दिया अल लगा के रहमान सिफाती तौर पे कोई भी हो सकता है, लेकिन अल्लाह की रहमत जो है वो बेपनाह है, इसलिए उसको मखसूस अल्लाह के साथ कर दिया। सेम वे में रहीम जब एक सिफाती तौर पे आम भी हो सकता है, अर रहीम लगा कि अल्लाह की रहमत की बेइंतहा होने को, बहुत वसी होने को हमने पॉइंट आउट किया, फिर उसको मालिक भी बोला, और किसका मालिक बोला, अभी तक जो हमने सीखा था उसके मुताबिक आगे एक्सप्लेनेशन आई यौमिद्दीन की। बहुत अच्छा, वेरी गुड। एंड चलिए अब देखिए, मैं इसको अगर बगैर तर्जुमे के जहन से या दिल से ये तीन आयतें पढ़ रहा हूँ, तो मैं अलहम्द से मेरे जहन में आ गया कि मैं किसी जात की सिर्फ तारीफ ही बयान करूँ, अलहम्द, दैट्स ओके। अब वो जात कौन है, उसका एक इस्म आ गया, वो जो है जामिद है कि वो एक ही हस्ती है जिसकी तारीफ हो रही है, कौन है वो? अल्लाह है। अब उसके बाद मैं सिर्फ, उसके बाद सिफात आ रही हैं, अल्लाह की सिफात आ रही हैं कि अल्लाह वो है जो रहमान अर रहमान भी है, एक अर रहीम भी है, अल्लाह रब भी है, अल्लाह मालिक भी है, ये चार सिफात मेरे जहन में आई। और देखिए अल्लाह सुबहानहु तआला की 99 जो सिफात अस्माए सिफात हैं वो कहीं भी कुरान में एक साथ नहीं मिलेगी, वो सब स्कैटर हैं। सूरह हश्र की आखिरी आयतें अब सर याद है, सूरह हश्र की आखिरी आयतें वल्लाहु, उसके बाद क्या रहते हैं, ला इलाहा इल्लाहु, एक सिफत हो गई, उसके सिवा कोई इला नहीं है, आलिमुल गैब वशहाद हुवर रहमान हुवर रहीम वल्लाहु, उसके बाद क्या है, खालिक बारी मुसव्विर, ये ऐसे पूरी कुरान में स्कैटर्ड हालत में हमको मिलेंगे। अब सूरह फातिहा में दो अहम जो सिफात हैं रहमान और रहीम, उसके बाद जो और उसके बाद जो अहम हैं रब और मालिक, ये चार सिफात हैं। अब मैं किसी तर्जुमे के बगैर तारीफ अल्लाह की है, अल्लाह के सिफात चार बयान हुए हैं, रहमान है, रहीम है, मालिक है,
और रब है, रब है और मालिक है, ये चार सिफात हो गए। अब उसके बाद देखिए कि रिलेशनशिप खाली अगर रब में कह दिया तो रब कोई भी हो सकता है, हु इज टेकिंग केयर। अब मेरे पास एक और लफ्ज है ये दोनों में, ये जो रिश्ता बन रहा है ये फ्रेजल रिलेशनशिप है रब्बुल आलमीन। आलमीन का एक मुख्तसर सा मेरे पास माने ये होंगे कि अपनी हर तखलीक का हर हालत में और हर जमाने में रब है, अपनी हर तक जितनी उनकी मखलूक है उनमें से हर एक का हर जमाने में और उसकी हर हालत में वो रब है। उसके बाद मालिक का एक लफ्ज आ गया, मालिक तो कोई भी हो सकता है, आज दुनिया में कितने अब मैं भी कुछ चीजों का मालिक हूँ, आप भी कुछ चीजों के, आप कुछ स्टोर के मालिक हैं, आप कुछ जो है अपने शोरूम के मालिक हैं, हर एक के पास उसकी कोई ना कोई मिल्कियत है। आप मालिकों में क्या कहेंगे, आप अल्लाह है मैं हूँ बोलेंगे ना भाई, इस घर का मालिक कौन है, ये गाड़ी का मालिक कौन है, क्या बोलेंगे, मैं बोलेंगे मैं हूँ इस गाड़ी का मालिक। तो अब ये मालिक के साथ ये डिफरेंस हो गया कि दुनिया में अल्लाह ने मिल्कियत का हक किसी ना किसी को दिया है, मिल्कियत किसी ना किसी को दी है, लेकिन आखिरत में मेरी कोई मिल्कियत नहीं होगी, कोई हुक्म नहीं होगा, कोई चीज नहीं होगी, तमाम मिल्कियत अल्लाह सुबहानहु तआला की होगी। अब आखिरत में जन्नत जो अल्लाह देगा क्या वो मेरी मिल्कियत तोड़ेगी, क्या मैंने उस पर डॉलर खर्च किए हैं, उससे है। उसके बाद जो कुछ भी मिलेगा आखिरत में, इसीलिए खास तौर से कहा कि दुनिया में भी मालिक वही है, दरे पर्दा मालिक तो वही है, वही देते हैं, लेकिन आखिरत में खुसूसन खुसूसियत के साथ जो भी होगा किसी की कोई मिल्कियत नहीं होगी, वो अल्लाह की तरफ से इनाम हो, इन मिल्कियत नहीं होगी। तो उसके लिए फिर एक फ्रेजल रिलेशनशिप आया कि वो यौमुद्दीन के खास तौर से मालिक हैं। तो मैं ये तीन आयतों को इसी तरह से समझूंगा कि तारीफ मैंने की अलहम्द किसकी की, अल्लाह की उनके चार सिफात के साथ, वैसे तो 99 सिफात है, वो चार सिफात में ये कहूंगा कि क्या रहमान है, रहीम है, रब है और मालिक है। उसके बाद मैं कहूंगा तो रब है तो किसके रब है, दुनिया में भी बहुत से रब हैं, यूसुफ अलैहिस्सलाम ने भी वो कैदियों से कहा था कि तुम्हारे रब से जाके ये कहो, उन्होंने उसको रब नहीं माना था, चूंकि वो कैदी उसको रब समझते थे अजीज मिस्र को, इसलिए कहा था कि तुम्हारे रब से जाके कहो। तो जब रब के तो उसके बाद थोड़ी वजाहत जरूरी थी कि वो आलमीन का रब है, अपनी तखलीक के नहीं, कितने तीन बातें याद रखें, तखलीक जो भी चीज अल्लाह ने पैदा की है, तखलीक की है, हर जमाना जमाना हाल तीसरे क्या है भूल जाते हैं, हर जमाने में हर हाल में हर हर वक्त जो है ये दोबारा हर जमाने में हर हाल में आलम हर तखलीक का हर जमाने और हर हाल में वो रब है। हाल जो है बचपन का हाल, जमाना नूह अलैहिस्सलाम का जमाना, आदम अलैहिस्सलाम का जमाना, ईसा अलैहिस्सलाम का जमाना, दीज आर द पीरियड एंटिल द डूम्सडे, ऐसे जमाने आते रहेंगे। तो जमान है तो मकान उसके साथ आता है, जमान में मकान में मकान पर जगह के हवाले से, यहाँ पे भी घर में भी मस्जिद में भी जगह वो भी ध्यान में है, बिल्कुल हर जगह। तो ये तीन आयतें इस तरह से हमारे जहन में रही है। अब बताइए मुझे किसी और जबान में तर्जुमे की कोई जरूरत है मुझे, कि मैं सूरह फातिहा पढ़ रहा हूँ, तारीफ तो सिर्फ अल्लाह की है और उसके चार सिफात मेन मैंने बयान की, वो रहमान है, रहीम है, वो रब है और मालिक है। अब उसके अंदर
तो किसका रब है? मेरा रब भी है, आपका भी रब है, आदम अलैहिस्सलाम का भी रब था, ईसा अलैहिस्सलाम का भी था, इब्राहिम अलैहिस्सलाम का भी था, सबका रब है वो, रब्बुल आलमीन है। फिर उसके बाद मालिक है, इस दुनिया में भी है, लेकिन वो यहाँ पर किसी और को मिल्कियत देता है इस दुनिया में। मालिक तो वही है और कोई नहीं है, लेकिन आखिरत में मिल्कियत सिर्फ अल्लाह सुबहान होता, किसी की कोई मिल्कियत नहीं। हुक्म भी उनका चलेगा और किसी का नहीं चलेगा। हम जब मालिक हैं तो हम हुक्म भी चलाते हैं ना, अगर आपके पास 10 एम्प्लॉयज हैं तो उन एम्प्लॉयज पे आपका हुक्म चलेगा, आपकी फैमिली है उसके ऊपर भी हुक्म चलता है, इसलिए कि आप हेड ऑफ द फैमिली हैं। लेकिन वहां पर हुक्म किसी का नहीं चलेगा, अगर एक हुक्म चलेगा तो सिर्फ मालिक यौमिद्दीन का। अब ये देखिए, फिर उसके अंदर ये रब्बुल आलमीन का एक रिश्ता हुआ, यौमिद्दीन का एक रिश्ता हुआ, ये फ्रेजल रिलेशनशिप हुआ। उसके बाद एक मैं आपको तफक्कुर के लिए एक चीज दे रहा हूं, और आज नहीं बताऊंगा, किस दूसरी क्लास में बताऊंगा। आप कहीं से भी ये अस्माए बारी ताला उठा लीजिए, खुद किसी कुरान में भी, ये कुरान है उसके पहले सफ़े पे कहीं भी मिल जाएंगे। ये अगर आपको इसमें नज़र आता है, ये अस्माए बारी ताला हैं। आम तौर पे कुरान के पहले सफ़े पर लोग लिखते हैं आपका नबी है वो, और इनको अगर आप एक दो देखेंगे, यहाँ लिखा है हू अल्लाह, उसके बाद ला इलाहा, इसके बाद देखिए आप अर रहमान के एराब क्या हैं, अर रहमान के एराब, एराब से मुराद आखिरी हर्फ के ऊपर जो एराब है, बाकी से हमको कोई बहस नहीं है। नहीं नहीं, आप इसमें अस्माए बारी ताला में देख के बताइए, दम्मा है अर रहमानु अर रहीमु, ये मुंह बहुत खींच के बोल रहा हूँ, नहीं बोलना चाहिए, उसमें वो भी आएगा, लेकिन समझने के लिए अर रहमानु अर रहीमु, अल जब्बारु अल मुतकब्बिरु अल खालिकु अल बारी अल मुसव्विरु, यहाँ से आखिर तक सबूरु तक भी जितने हैं सब दम्मे के साथ हैं, मरफू हैं, सबके ऊपर वो हर इस्म दम्मे पे खत्म हो रहा है। लेकिन यहाँ पर देखिए अल्हम्दुलिल्लाही रब्बी अर रहमानी अर रहीमी मालिकी, ये चारों सिफात जेर के साथ है। दो चीजों की बड़ी अहमियत होती है, एक तो रिश्ता और एराब। एराब क्यों बदले? यहाँ पर तो कहीं भी उठा के देख लीजिए, आयतल कुर्सी पढ़ लीजिए, अल्लाहु ला इलाहा इल्लाहु हय्यु अल खय्यूमु, सब जो है दम्मा के साथ हैं। सूरे फातिहा में इट टेक्स टाइम, तो मैं आज नहीं बताऊंगा, आप पॉन्डर करके देखिए, आपको खुद समझ में आता है कि सूरे फातिहा में जितने सिफात हैं, अस्माए सिफात हैं, पूरे जेर के साथ हैं। रब्बी भी जेर के साथ है, रहमानी भी जेर के साथ, अर रहमानी भी जेर के साथ है, अर रहीमी भी जेर के साथ है, मालिकी भी जेर के साथ है। ओके, नाउ यू पॉन्डर ऑन इट, नेक्स्ट क्लास वी विल डिस्कस वाई दोज आर विद रफा एंड वाई दीज आर विद कसरा, एंडिंग ऑन कसरा, फिर वजह होनी चाहिए ना भाई। हम ये भी कह सकते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह रब्बुल आलमीन अर्रहमानुर रहीम, वैसे ही लिखा हुआ है हर जगह, सूरह आयतल कुर्सी में भी लिखा हुआ है, सूरह हशर में भी दम्मे के साथ है, स्पेशली इन सूरह फातिहा All the sifat are maskur. Maskur माने जेर के साथ। Ponder on it. आप इससे सीखेंगे, मैं बता दिया तो फिर एक सेकंड में भूल जाएं।
ठीक है, चलिए अब उसके बाद देखिए कि जो इसकी फजीलत आई है हदीस में है कि जब बंदा दिल से और दिमाग से पहली आयत सूरह फातिहा की पढ़ता है अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, यह हदीस कुदसी है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सकता अल्लाह के रसूल की हदीस है कि अल्लाह सुबहानहु ताला फरिश्तों के सामने उस बंदे का जिक्र करते हैं कि मेरे बंदे ने मेरी तारीफ, हालांकि उनकी तारीफ के लिए करोड़ों लाखों इन गिनत मलाइका हैं, फरिश्ते हैं, परिंदे हैं, मछलियां हैं, हशरातुल अर्ज़ कीड़े चिमटियां तक उनकी तारीफ करते हैं, लेकिन ये शऊर के साथ जिसको शऊर दिया वो बंदा जब करता है तो वो अल्लाह को बड़ा पसंद आता है। बाकी तो तमाम मलाइका हैं, फरिश्ते हैं, उनका काम ही वही है कि अल्लाह की हम्द व सना बयान करें, लेकिन अल्लाह का बंदा जो बशर है जिसको चॉइस है कि चाहे तो अल्लाह की इबादत करे, तारीफ बयान करे, चाहे तो ना करे, शऊर के साथ अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अल्लाह खुश होके फरिश्तों के सामने जिक्र करते हैं कि मेरे बंदे ने जान कर समझ कर शऊर के साथ मेरी हम्द बयान की। और जब अर्रहमान रहीम मेरी जो बेहतरीन सिफत है उस पे यकीन किया, उसको माना, उसका जिक्र किया, और फिर मालिक यौमिद्दीन और मेरी जो ताकत है, जो मेरी बुजुर्गी है कि उस दिन किसी की मिल्कियत नहीं होगी, सिर्फ मेरी मिल्कियत होगी, ये मेरे बंदे ने ये तीन आयतों का जवाब अल्लाह सुबहानहु ताला फरिश्तों के सामने हर बंदा जब सूरह फातिहा पढ़ता है तो उसका जवाब, इससे बढ़ के और क्या फजीलत है, ये कोई गरीब या कोई और हदीस नहीं है, इससे ऑथेंटिक हदीस तमाम सहिया में मिलेगी, तिर्मिजी में मिलेगी, अबू दाऊद में मिलेगी, बुखारी में मिलेगी, मुस्लिम में मिलेगी। तीन आयतें अगर हम अपने पूरे शऊर के साथ पढ़ते हैं, हर आयत पे अल्लाह सुबहानहु ताला का रिस्पांस मिलता है कि मेरा बंदा शऊर के साथ मेरी तारीफ कर रहा है, और जब उनकी जो बेहतरीन खसूसियत है दूसरे सिफात पूरे उसी सिफत के तहत में आते हैं अर्रहमान अर्रहीम, उस वक्त अल्लाह सुबहानहु ताला कहते हैं कि मेरी बुजुर्गी बयान किया, मेरा जो है जो सिफत आजम है उसका जिक्र किया, और फिर जब तीसरी बात कहता है मालिक यौमिद्दीन, ये मेरी बड़ाई, मेरी बुजुर्गी, मेरी हुकूमत, मेरी मेरा पोजीशन मेरे बंदाने के। उसके बाद की जब आयत पे पहुंचता है, देखिए यहाँ से ये एक पार्ट है तीन आयतों का, उसके बाद ये बिल्कुल एक अलग चीज है, एक अलग किस्म की नहू है, ये शुरू हो रहा है एक इस्म से, अलहमदु से। ये सारी चीजें मालूम करना जरूरी है। मेरे पास जो सवाल आता है उसमें से एक सवाल ये था कि सैयद साहब आप ये जो जामिद मुश्ताक और जो है वो क्या है वो मजदर ये बता रहे हैं, ये क्या हमको पीएचडी कराना है कुरान में, इसका क्या मतलब है, मुश्ताक से क्या लेना देना है हमको, सीधा सीधा माने बता दीजिए, मुश्ताक मुश्ताक लगाए हुए हैं, जामिद जामिद के लगाए हुए हैं, ये भी एक सवाल है, मैं भी बयान नहीं किया किसी का ना, हमेशा सवाल का जवाब बगैर नाम लिए के दूंगा, यानी ये सवाल किसी के भी जहन में आ सकता है, लेकिन उसके जो इफादियत है तीन चार और क्लास होंगे तो आप देखेंगे कि बगैर मुश्तक जाने के कोई कुरान समझ ही नहीं सकता। इतने इस्म हैं जो मुश्तक से निकलते हैं,
कहीं कोई फाइल होता है, कहीं कोई मफूल होता है, कहीं इसमें फाइल होता है। जैसे एक रूट वर्ड खतला है, खतला है ना, क्या मैंने उसके वो खतल किया ग्रामेटिकली रूट वर्ड के मैंने। अब एक खात, अब कोई चीज कोई खतल करने वाला होगा उसे क्या बोलेंगे, खातिल बोलेंगे। लेकिन वो है क्या, उस खतला का एक फाइल होगा और कोई खतल होगा वो क्या होगा, एक खतल करने वाला होगा। फाइल अलग चीज है, वो है, वो है, वो खतल किया किसी को एक्स वाई जेड, वो मफूल हो गया। लेकिन वो काम का करने वाला एक होगा, उसी मजदर से आप खातिल निकालेंगे। वो काम करने, खतल के काम करने वाले को खातिल कहेंगे, लिखने वाले को कातिब कहेंगे, सजदा करने वाले को साजिद कहेंगे। वो क्या नहीं है, फाइल नहीं है, साजिद का फाइल वो है, वो है, हुआ है, ही है। लेकिन जो सजदा करने वाला है उसको एक हम नाम दे रहे हैं। बात समझ में आ रही है, सजदा में एक फाइल है, कतला में एक फाइल है, वो है, वो कोई भी हो सकता है। नाम मेंशन कर देंगे तो जैद कतल किया, दाऊद अलैहिस्सलाम ने कतल किया, अहमद ने कतल किया, वो अहमद है। लेकिन अहमद फाइल है। अब दूसरी चीज क्या है, वो इसमें इसमें फेल है, वो फेल करने वाले को क्या कहेंगे, क्या कहेंगे, खातिल कहेंगे। और जो खतल हो रहा है उसको क्या कहेंगे, इसमें मफूल हो गया। और जहां पर खतल हो रहा है उसे क्या कहेंगे, मख्तल कहेंगे, खतल करने की जगह को। तो ये चीजें धीरे धीरे आप, उसके बाद एक चार्ट आएगा जिसके अंदर पूरी नस्ल उसका सर्फ का नक्शा होगा कि ये कितने किस्म के इस्म मुश्तक होते हैं। किसी ने मालिक के बारे में सवाल किया, मुश्तक नहीं है ये, जामिद नहीं है, जामिद बल्कि मुश्तक है, इससे मिल्कियत भी निकलता है। वो कन्फ्यूजन इंशाल्लाह खुद दूर हो जाएगा, उस वक्त मैं पूछ लूंगा कि ये आपका कन्फ्यूजन दूर हो गया या नहीं हो गया। आज समझाते बैठा तो कोई फायदा नहीं होगा। ऐसी वक्तन फोक्तन आई विल रेफर ऑल द क्वेश्चंस दैट आर कमिंग टू मी। वो प्रॉपर टाइम, स्ट्राइक द आयरन ओनली व्हेन इट इज हॉट, दैट इज ए प्रोवर्ब इन इंग्लिश, है ना। जब प्यास होगी अगर मैं उस वक्त पानी दूंगा तो उसका मजा और है। चाय होगी, कॉफी की, चाय की, उस वक्त चाय मिलेगी तो बड़ा मजा आएगा। टाइम ही नहीं है इस वक्त, दानिश थर्मास ला के बोलते हैं चाय पियो, तो चाय देंगे तो चलिए। ये तीन है। अब ये पार्ट जो है, देखिए बिल्कुल अलग किस्म का पार्ट है, किस्म से हो रहा है। तो हमको ये मालूम करना जरूरी है कि ये सारे जुमले क्या हैं, अलहम्द क्या है। यहाँ से बंद कर दूं, I will send you a message. What is the significance of using there and there? वो तो हम पेंडिंग में रख दिए ना, हमारे तक पेंडिंग में कर दें। नेक्स्ट क्लास में कुछ लोग उसमें कोशिश करके आएंगे, कुछ समझने की कोशिश करेंगे, उस पर पॉन्डर करेंगे, तदब्बुर करेंगे। किसी को शायद बसों को मिल भी जाएगा जवाब, बस को नहीं मिलेगा। उस वक्त ये खादिम हाजिर है कि देर क्यों आया, उसकी सिग्निफिकेंस क्या है, उसकी वजह क्या है, क्यों पेश नहीं आया। तो मैं समझता हूँ, आई हैव एड्रेस दिस क्वेश्चन। जो भी क्वेश्चन आएंगे यहाँ पे नजर रखिएगा। अच्छा, मैं रेज कर दूंगा। तो ये बहुत अच्छा है, ये आपने ये क्वेश्चन का जो तरीका निकाला है ये बहुत अच्छा है, बजाय वो करने के। दैट इज गुड। चलिए, तो ये जो हिस्सा है
एक अलग किस्म की चीज है, इसम से शुरू होता है, उसके बाद में सारी चीजें उसकी खबर हैं, या तो उसको क्या कहते हैं, दैट वी विल एड्रेस। अब उसके बाद का सेकंड पार्ट जो शुरू हो रहा है वो देखिए यहाँ पर है मेरे स्क्रीन पे, इयाका नअबुदु व इयाका नस्तईन। इसको मैं थोड़ा सा इस वालों को ऊपर करना है तो बंद कर दूं, फिर सवाल आया खुद खुद ही खुल जाएगा। चलिए अब देखिए यहाँ से कुछ एक अलग ही चीज शुरू हो रही है, दिस इज द सेकंड पार्ट, जिसमें बंदा कहता है कि एग्री करता है इयाका नअबुदु व इयाका नस्तईन। अल्लाह सुबहानहु ताला यहाँ जवाब देते हैं, फरिश्तों को मुखातिब करते हैं कि दिस इज बिटवीन मी एंड माय स्लेव। अब ये जो मांग रहा है वो कह रहा है कि हम आपके सिवा किसी की इबादत ही नहीं करते, आपके सिवा किसी से कुछ मांगते, कोई मदद ही नहीं चाहते। अल्लाह भी एक वादा करते हैं, जब बंदा वादा करता है तो अल्लाह भी मलाइका के सामने उस बंदे के ताल्लुक से वादा कर रहे हैं कि अब ये मेरे और मेरे बंदे के बीच में। और जब वो दुआ शुरू करता है दिन सिरात अल मुस्तकीम, अल्लाह भी वादा फरमाता है जो मांग रहा है उसको दूंगा। क्या फजीलत है सूरह फातिहा की, जिससे हम दिन में 52 बार ऐसे ही या बगैर सोचे, बगैर दिल को मुतासर किए, बगैर दिमाग को मुतासर किए पढ़ लेते हैं। तीन आयतों में तो अल्लाह का जवाब आ रहा है कि मेरे बंदे ने मेरी तारीफ की, मेरी बहुत सिफात बयान की, मेरी बड़ाई बयान की। और जब आप दिमाग से शऊर से कहता है कि हम तो इबादत सिर्फ तेरी करेंगे और किसी की नहीं, एक कोड़ा भी अगर नीचे गिर जाए तो वो तेरे से ही मांगेंगे, कि इसको लेने की ताकत भी वही देता है, झुकने की ताकत भी वही देता है, उठाने की ताकत भी वही देता है। कितने लोग हैं उनको बैक पेन है, नीचे कोई चीज गिर गई तो झुक के उठा भी नहीं सकते दुनिया में। अल्लाह महफूज रखे कितने लोग हैं मफलूज हैं, उनका हाथ ही मूव नहीं होता, कोई काम अपने से कर ही नहीं सकते। तो जो भी मांगेंगे मदद वो तेरे से ही मांगेंगे, इबादत भी, ये रिश्ता जुड़ गया। तो अल्लाह कहता है कि बस ये जो मेरे से रिश्ता जोड़ा है ये मेरे और मेरे बंदे के बीच में, मेरे से मांग रहा है मैं उसको दूंगा। क्या दूंगा आगे वो मांग रहा है, दीन सिरात अल मुस्तकीम। मैं अभी और तफसील में नहीं जा रहा हूँ कि ऊपर के तीन पार्ट क्या हैं, वो किस किस्म के जुमले हैं, वो कैसी नहू है। अब यहाँ से जो है ये एक सवालिया अंदाज है, फेल इसमें आ रहा है, ऐसे चीज़ों को जुमले फेलिया कहेंगे। आप लोगों को मालूम है थोड़ा सा लेडीज क्लास आपकी भी क्लास में जुमले फेलिया जुमले बताएं, लेकिन इस क्लास में और थोड़ा सा ये समझ जाने के बाद वो तीन आयतों को जुमला इस्मिया कैसे हुआ, उसके बाद ये आयत जुमला फेलिया कैसे हुई। अब यहाँ देखिए यहाँ पर है फेल क्या है, यहाँ पर मैंने लिख दिया है ये कर्सर ये दिख रहा है कर्सर आपको, चलिए नून के ऊपर। अब ये ना है मैंने लिख दिया कि ये मुजारा है, वो सब समझाते वक्त बता दिए थे ना बुदू। अब यहाँ पर एक सवाल हो सकता है कि ये नाबुदू फेलिया क्यों कह रहे हैं, फेल तो यहाँ पर है नाबुदू हम इबादत करते हैं, ये सिर्फ या आने की वजह से मफूल मुकद्दम है, वो पहले आया, इसका मुकाम अगर खाली का होता तो नाबुदू का बोलते थे, क्या बोलते थे ना बुदू का, ना माने हम बुदू, अबुदू माने इबादत करते हैं, का माने तेरी। लेकिन इजाफत या की आया दी अलोन यू अलोन, तो इसको मफूल मुकद्दम कहेंगे, लेकिन है ये फेलिया जुमला ना बुदू या का, ना बुदू या का, या आने से वो
जाके मुत्तसिल नहीं होगा, उसके अंदर जम नहीं होगा। अगर खाई खाल का होता तो क्या होता, खाली का होता तो क्या होता, जुड़ जाता तो क्या होता, नाबुदु का होता। नाबुदु का में पूरी चीजें आ गई, फाइल आ गया, फेल आ गया और मफूल आ गया, सब आ गया ना। तो ये जुमले यहां से अलग हैं, ये फेलिया जुमले हैं। यहां सूरह फातिहा में सिर्फ इतना समझिए, लेकिन जब इसके ऊपर सूरह फातिहा के हवाले से हम करेंगे तो बेशुमार जगह ये चीज काम आने वाली है। अब ये असल में इसको मफूल मुकद्दम कहेंगे, पहले आ गया इया का, लेकिन है क्या वो नाबुदू का, पहले फेल आएगा, फाइल आएगा, उसके बाद मफूल आएगा। इसको कहेंगे हम जुमले फेलिया हो गया, जो मफूल है वो पहले आ गया, आ गया, वो मुकद्दम है, वो हर जबान में होता है, ऐसा कर सकते, लेकिन असल मुकाम उसका नाबुदू का, नाबुदू इया का। इया निकाल दिए तो का, लेकिन उसमें वो बात नहीं रहती, हम तेरी इबादत करते हैं, और भी अस्तग़फ़िरुल्लाह नऊज़ बिल्लाह कई और हैं, उनकी भी इबादत करते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद एक हर्फ आया, ये वाह है, ये अथ नहीं है, कंजक्शन है, एक कंजक्शन है। और एक दूसरा काम भी हम करते हैं, वो उसका भी ताल्लुक सिर्फ तेरे से, इसमें अब क्या पहले क्या आना चाहिए, पहले क्या आना चाहिए इसमें, नो, अगर खाली का रहता तो उसमें जुड़ जाता था नस्ताइनुका। खुतबों में भी आप सुनते हैं वो वही इया का नहीं आता उसके अंदर, है नहबुदु व नस्ताइनुका व नस्तग़फिरुका व नूमिनु बिका व नऊज़ु बिका, हाँ वो तवक्कलु अलैका, ये सारे उसमें जुड़ के आ रहे हैं। उसमें जो है मफूल उसके साथ चस्पा हो रहा है, लग रहा है, तो बाद में आ रहा है, सिर्फ या इजाफत होने की वजह से ये मुकद्दम हो गया। असल की जगह ये है नस्ताइनुया का। अब इसको भी मैंने खोल दिया कि इसके अंदर तीन चीजें हैं, इजाफत के साथ माने भी बदलते रहेंगे, सीन ते आने से उसके मैंने ये बता चुके हैं, चाहने के हैं, आई ईन जो है वो प्लूरल के लिए है, चूंकि नून आया वो प्लूरल है, हम चाहते हैं मदद, ये कर्सर को देखते रहिए, हम चाहते हैं मदद, किससे चाहते हैं, सिर्फ और सिर्फ तेरी। कि जब बंदा ये कह देता है कि या का नाबुदु और फिर कहता है या का नस्ते, तो अल्लाह सुब्हानहु तआला क्या जवाब देते हैं, मेरे बंदे के दरमियान है। चलिए फिर उसके बाद एक दूसरे किस्म से वर्ब आ रहा है, यहाँ पर नस्ताइन वगैरह था, अब एक लफ्ज आया इहदी, इहदी के किस्म का वर्ब है, पुराने हजरात को सबको मालूम है, इसको जो है रिक्वेस्ट या हुक्म के लिए इस्तेमाल करते हैं, हदाया इसका रूट वर्ड है, इससे अमर हो गया, और हमेशा हर अमर का एक सब्जेक्ट होगा, वो होगा यू, वो महजूब है, हिडन है, तू हिदायत दे, एहदी के हदाया के मैंने क्या है, वो हिदायत दिया, और एहदी नहीं, एहदी ओनली जेर वाला, अब ये ना आया नहीं ना, एहदी इसका सब्जेक्ट कौन है, एहदी, एहदी का किससे कह रहे हैं, नहीं हदाया का सब्जेक्ट ही है, वो हिदायत दिया,
और यू जिसको भी आप कह रहे हैं या किसी और को नहीं कह रहे हैं जिससे और तुझे से मदद मांगे उसको मुखातिब करके कह रहे हैं यदि माने तू इसका सब्जेक्ट हुआ तू इसका ये यहां मैं लिख दिया ये अमर है यदि फेल है फेल अमर है इसका फाइल क्या है यू है आप हिदायत दीजिए अब यह मैं लिख दिया लेकिन आइंदा से लिखूंगा नहीं जब आपको मालूम हो जाना चाहिए ये ना आया तो इसका क्या मुकाम है इसका मुकाम क्या है सब्जेक्ट होता हो ये सब्जेक्ट तो हो गया तू तो ये मफूल है क्या लिखा हुआ नहीं देखिए ना ये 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 मेरा कर्सर दिख रहा है इसका एक पॉइंटर तो बोली एक हाईलाइट वाला एक हाईलाइट वाला कर्सर भी होता है वो आइंदा से निकाल लेंगे ऐसा मोटे वाला अब देखिए ना क्या क्या मुकाम है समझ में आ रहा है ना तू हिदायत दे किसको हमको अब ये जो रिलेशनशिप है ये पूरा एक लफ्ज है एहदीना एक ही लफ्ज है लेकिन मुकम्मल जुमला है उसके बाद तीन अल्फाज का जोड़ है तीन कलिमात मिल रहे हैं एक फाइल मिल रहा है एक फेल मिल रहा है और एक इसम मिल रहा है उसकी जमीर है ना अब ये पूरे मिला के क्या हो गया वो बाद में देख लेना ला भी दिए ना उनको शुक्रिया बोलना बाद में हाँ ए दीना क्या हो गया ये रिक्वेस्ट हो रही है अल्लाह सुबहान व तआला से आप कहेंगे ना या तू भी कहते हैं अल्लाह से तो उतना सब चलता है तू क्या कर हिदायत दे ऑर्डर नहीं बोल सकते तो कम से कम रिक्वेस्ट आजीजी आप इजाजत हिदायत दीजिए किसको हमें ये मफूल हो गया अब एक मफूल पे हमारा गुजारा नहीं हो सकता खाली अगर एहदी ना बोल दिया हिदायत दे हमें बस क्या हिदायत चाहिए तुमको क्या हिदायत चाहिए सिराता रास्ते की अब ये भी एक मफूल हो गया एक से ज्यादा मफूल आ सकते हैं एक जुमले में हमको रास्ते की हिदायत दीजिए फिर भी बात मुकम्मल नहीं हो रही है रास्ते की हिदायत रास्ते तो बहुत है डायरस का भी रास्ता है ह्यूस्टन का भी है घर तक का भी रास्ता है टेढ़ा रास्ता भी है सीधा रास्ता भी है गुमराही का रास्ता भी है नेकी का रास्ता भी है उसकी मजीद वजाहत हो रही है मुस्तकीमा बज जाती ऐसा कैसा बज जाए 5 मिनट पहले नहीं रखा करो 10 बजे चलिए अब उसके बाद सिग्निफिकेंट जैसा वहां पर वो जो सिफात में अर रहमानी अर रहीमी मालिकी जो आई थी ये सिग्निफिकेंट सिराता में और मुस्तकीमा में भी है यहाँ पर सिरातुल मुस्तकीम क्यों नहीं आया सिरातुल मुस्तकीमी क्यों नहीं आया ये सिग्निफिकेंस है ये कोई खास वजह से है कि सिराता के ऊपर जेर क्यों आया और उसके साथ जो हम मजीद वजाहत के लिए कलिमा ला रहे हैं वो मुस्तकीम है वो उसके क्या है वो लिखा हुआ है जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे ये चीजें लिखना छोड़ दूंगा ये अल मुस्तकीम भी है अल सिरात है लेकिन सिरातू नहीं है मुस्तकीमू नहीं है दोनों भी मंसूब है दोनों के ऊपर जेर है
अब ये खास किस्म का रिश्ता बनता है और ये मुरक्कब है जुमला है, ताम नहीं है, मुकम्मल जुमला नहीं है, सीधा रास्ता। अब कोई है जो ऑनलाइन में इसको, इस रिश्ते का नाम, बहुत से खवातीन है जो एक ही सेकंड के अंदर इस रिश्ते, तुम खवातीन तो है जो एक बोल देंगे, एक बंदा तो बोल दिया एक खास रिश्ता हो गया सिफत। अब इसमें मौसूफ कौन है, मौसूफ कौन है, सिरात मौसूफ है, उसकी सिफत है मुस्तकीम। ये दोनों बिल्कुल एक जैसे हैं, उसमें भी अलिफ लाम है, इसमें भी अलिफ लाम है, सिराता पे जबर है तो मुस्तकीम के ऊपर भी जबर आएगा। ये दो अलग अलग दायरे में रखा, फिर ये दोनों को मिला के एक स्क्वायर में मैंने यहाँ पर रखा, उसके मायने ये है कि एक फ्रेजल रिलेशनशिप है। दो मैं बहुत तेज तो नहीं जा रहा हूँ आसिफ, ये दोनों का एक फ्रेजल, यानी सिराद दो काम कर रहा है, सिराद दो काम कर रहा है। पहले तो मैं क्या किया, उसको ये बॉक्स में रखा, रेड बॉक्स में, पहले तो रेड बॉक्स में रखा है, एक मफूल एक है, एक मफूल नंबर दो है। वो मफूल नंबर दो की वजाहत चाहिए मुझे, एक फ्रेजल रिलेशनशिप सराह से है। एक एक कलीमा कई किरदार अदा करता है, ये कलीमा इससे भी जुड़ेगा जो लाल बॉक्स में है ना, और सिराता से। आर यू फॉलोइंग इट, दिस इज extremely significant these boxes. इस दी आ गया, उसके बाद मैंने ना और सिराता को एक एक बॉक्स में रखा, ये एक रिश्ता है, ये दोनों का ताल्लुक इदी से है, ये दोनों इदी के मफूल हैं। उसके बाद बात पूरी नहीं हो रही है तो मुझे और किसी कलीमे की जरूरत पड़ी, वो कौन सा रास्ता है, बुराई का रास्ता है, अच्छाई का रास्ता है, टेढ़ा रास्ता है, सीधा रास्ता है। जीपीएस में सिरात मुस्तकीम डाल के देखिए, कहीं भी नहीं मिलता, नहीं लाता। सिरात मुस्तकीम डाले तो नहीं लाता, वो यहाँ मिलता, यहाँ मिलता, बल से यहाँ मिलता। आ रही है बस समझ में? तो अब अभी हम जो है इसको थोड़ा सा एक आध क्लास में ये देखेंगे, जुमला है वो पहले के तीन आयतें हैं, किस किस्म के अंदाज में कही गई है बंदे की जबान में, ये बात किया है तो किस किस्म के जुमले में कही, प्रॉपर्टीज क्या हैं, ठीक है। और कई लोगों के बेल बज रहे हैं, कोई बात नहीं, एक आध मिनट तो इधर होगी, 59 है इनके, 5 मिनट पहले बेल होती है। वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैं चेक कर रहा था मेरा माइक काम कर रहा है नहीं कर रहा। अच्छा, ऐसा चेक करते, ठीक है। चलिए, आपका माइक बहुत अच्छा काम कर रहा है, जबरदस्त, सारा टायलर सुन रहा है आपकी आवाज को। अब म्यूट कर दीजिए। अब ये बात समझ में आ रही है आपको, तीन आयतों में और ये दो आयतों में, चार और पांच में क्या फर्क है, किस किस्म का जुमला है, उसके कंपोनेंट क्या हैं, उसके कंपोनेंट सिफतें थी, इसके कंपोनेंट फेल फाइल है, उसका ताल्लुक वर्ब से है। अब यहाँ पर भी कोई तर्जुमे की जरूरत नहीं है, अगर हम ये कहें कि या का नाबुदू, हमारा दिल खुद उस तरफ जा रहा है कि या का नाबुदू नाबुदू या का नस्तीन या का, और कुछ नहीं, कोई नहीं है जिससे हम मदद मांगते। लेकिन जहन में ये होता है, लेकिन दुनिया में यही समझता है कि फला मेरा काम बना देगा। जहन में ये होता है कि फला काम बना देगा, जबान पे या का नाबुदू या का नस्तीन। ये कहने के बाद अब ये दुआ बंदे को बंदे की जबान में सिखाई, कुल नहीं है, कुल होता तो अल्लाह का हुक्म होता था, ये कहो हम कह देते थे, ये बंदे के अंदर से निकल रहा है। जब आप ही से मांगते हैं, आप ही की इबादत कर रहे हैं, तो प्लीज एहदिनस सिरातल मुस्तकीम,
अब ये इसी में हमेशा याद रहना चाहिए कि किससे कह रहे हैं, अल्लाह से कह रहे हैं, क्या कह रहे हैं, हिदायत दीजिए, किसको दीजिए, हम सबको, सिर्फ मेरे को नहीं है दी, मुझे भी दीजिए, दानिश को भी दीजिए, इकबाल को भी दीजिए, अखरा बसी को, सबको दीजिए, जितने सुरखा है सबको दीजिए। नाम आ गया, भी कोई ऐसा हाईवे नहीं है, घर की गली नहीं है, छोटा सा रास्ता नहीं है, ये कोई और चीज है, रास्ते से मुराद ये चलन है, तरीका है, हमारा अपना कैरेक्टर है, हमारे अपने इबादत हैं, हमारी अपनी गलत रविश है, ये सब में से हम छोड़ के सिर्फ वो चीज जो आपको पसंद है वो सीधी, जो आपको ना पसंद है वो टेढ़ी। ये छठी क्लास है और हम जो है अभी छठी आयत में, पांचवी आयत में, छठी आयत में, पांचवी आयत में हो गए। चलिए उसके बाद बस ये दो क्लास हैं, अब जफर खान है आज क्लास में नहीं है, आज नहीं भाग गया, अब उसके बाद दो और आते हैं, फिर उसके बाद को समाप्त करेंगे हम इंशाल्लाह, और समाप्त करके फिर थोड़ा सा वो जो हम तीन आयतों में किस किस्म का जुमला है पढ़े थे, और ये बाकी की चार आयतों में किस किस्म के जुमले हैं, उसके ऊपर एक प्रेजेंटेशन, सिर्फ जुमले दो किस्म के बताएंगे, उसके बाद में दूसरे बताएंगे, सिर्फ जो इस्मिया क्या होता है, फेलिया क्या होता है। शैल वी स्टॉप इट हियर, हो गए हम तीन चार बन गए बेड। नहीं नहीं वो अगर करते रहते तो फजर भी हो सकती है, मगर अभी फजर नहीं करना है, लोगों को भगाना नहीं है, जोड़ना है। चलिए ओके, आर यू फीलिंग हैप्पी, जस्ट टू मिनट्स एक्स्ट्रा हो गए। واخر الدعوانا ان الحمد لله رب العالمين اللہ جو کچھ اب تک پڑھا اور سنا ہے اس کو ذہن نشین کر دیجئے، اس کا سمجھنا آسان فرما دیجئے، آمین، قبول فرمائیے، اور ہم کو اور جتنے لوگ آپ کے کلام کو سننے کی جستجو کر رہے ہیں ان کے لیے سہولتیں مہیا فرما دیجئے۔ واخر الدعوانا ان الحمد لله رب العالمين۔